समस्त को जुहार देखुन बुर्ला पुलिस आज फिर गोटे बड़ धरण कप सिरप जबत करिछे। 100 कप सिरप है, प्राय 1200 कप सिरप इना जबत करिछे बुर्ला पुलिस। दौड़े दौड़े करी अपराधी मान के धरिछन किरबा छके, जहाँ संबलपुर अतिरिक्त एसपी याद गोटे प्रेसमिट रे सूचना देछन। तो निश्चित पे बहुत बड़ खबर है। ये तीन युवक के देखो ये तीन जन इरा से कप सिरप कारबार करते युवक मान को बर्बाद करबार माने केंता हाथ रखीचन। देखो आमर युवक मैंने भी कप सिरप 500 टका दिगरे घिणुचन। तो निश्चित रूपे पुलिस गोटे बड़ धरण समस्या गोटे समाधान कर देछे कहमा आम निहाती भावे। कप सिरपटा आसूला धरी पकईचन, या युवक मैंने किसी बंची जाइछन।